बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अफसर और आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल किचन। आज जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं वो है ABC जूस, यानी एप्पल, बीटरूट, कैरेट, सेब, चुकंदर और गाजर का जूस। इसके लिए मैंने 4 सेब, 4 गाजरें और 1 चुकंदर लिया है। रेसिपी के साथ साथ मैं आपको इसके फ़ायदे भी बताता चलूँ। ये बहुत ही सादा और हेल्दी जूस है। इसमें बहुत ज़्यादा मिनरल्स और विटामिन्स पाए जाते हैं। ये दिल, जिगर और गुर्दों की सफाई करके जहरीले मादे बाहर निकाल देता है। हमारे इम्यून सिस्टम को बढ़ाता है, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में मदद देता है, खून की कमी को दूर करता है, कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, बढ़ती उम्र के असरात को कम करने में मदद देता है, हमारे दिमाग के लिए बहुत अच्छा है, याददाश्त को बेहतर करता है, आँखों और जिल्द के लिए भी बहुत मुफीद है। इसका मुसलसल इस्तेमाल हमें सुर्ख और सफ़ेद बना देता है, खून की कमी को भी दूर करता है। ये बहुत ही थोड़े फ़ायदे हैं जो मैंने आपको बताए हैं, फ़ायदे तो इससे भी ज़्यादा हैं। सर्दियों में ये जूस पिएं और सुर्ख और सफ़ेद हो जाएं। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। शुक्रिया।